लास्ट टॉपिक है हार्ट साउंड्स के अंदर मर्मर। तो फर्स्ट हम बात करेंगे मैकेनिज्म ऑफ मर्मर प्रोडक्शन। हेडिंग दीजिए मैकेनिज्म ऑफ मर्मर प्रोडक्शन। मैकेनिज्म ऑफ मर्मर प्रोडक्शन। देखिए मर्मर प्रोडक्शन के 3 मैकेनिज्म्स हैं। देखिए फर्स्ट जो मैकेनिज्म है इसका नाम है, और से देखिए अगर ये वेल्व नॉर्मल हो और यहाँ से फ्लो ज़्यादा हो जाए, ये और ये वेल्व नॉर्मल यहाँ से फ्लो ज़्यादा हो जाए, उसको क्या कहेंगे? वेल्व इज नॉर्मल बट फ्लो विल बी एबनॉर्मल। ये फर्स्ट मैकेनिज्म है। वेल्व इज नॉर्मल बट फ्लो इज एबनॉर्मल। ये फर्स्ट मैकेनिज्म है मर्मर प्रोडक्शन का। अब सेकेंड इसका रिवर्स कर दें। रिवर्स करें तो क्या लिखेंगे? वेल्व इज एबनॉर्मल बट फ्लो इज नॉर्मल। ये भी तो क्वाइट पॉसिबल है ना, फ्लो नॉर्मल हो लेकिन वेल्व एबनॉर्मल हो गया। एबनॉर्मल वेल्व से मुराद क्या है? स्टेनोसिस। लास्ट में क्या? थर्ड मैकेनिज्म इज एबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो। एबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो। देखिए नॉर्मली ब्लड फ्लो की डायरेक्शन क्या है आपके पास? डायग्राम आपके सामने। देखिए नॉर्मल ब्लड फ्लो डायरेक्शन क्या है? ये राइट एटीएम से ब्लड कहाँ पे आएगा? राइट वेंट्रिकल में, और राइट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जाएगा? पल्मोनरी ट्रंक में। इसी तरह नॉर्मल डायरेक्शन क्या है? लेफ्ट एटीएम से ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में आएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड एओर्टा में जाएगा। ठीक है, ये आपकी नॉर्मल डायरेक्शन। तो जब भी एबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो होगा तो मर्मर प्रोड्यूस होगा। यानी कि ब्लड यहाँ से वहाँ चला जाए, वहाँ से यहाँ पे आ जाए, यहाँ से यहाँ पे आ जाए, यहाँ से वहाँ चला जाए, या यहाँ से यहाँ पे आ जाए, या वहाँ से यहाँ पे आ जाए ब्लड। ये सब एबनॉर्मल डायरेक्शंस है ना। तो एबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो विल प्रोड्यूस मर्मर। ठीक है, अब गौर से देखें, ये जो फर्स्ट मैकेनिज्म है ना, इसमें इसकी एग्जांपल्स में क्या कुछ आएगा? फर्स्ट आपके पास है वेल्व इज नॉर्मल बट फ्लो इज एबनॉर्मल। इसमें क्या आएगा? इसमें हर वो कंडीशन आएगी जिसमें ब्लड ज़्यादा गुजरेगा एओर्टिक वेल्व से, उन्हें आप कहेंगे हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन। तो लिख लीजिए आप हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन। और देखिए हाइपर डायनेमिक सर्कुलेशन में क्या कुछ लिखा था आपने, याद है आपको? एनीमिया, प्रेगनेंसी, सीसीएफ, हाइपरथायराइडिज्म,
वेट बेरी बेरी, डिफ्यूज पेजिड डिजीज ऑफ द बोन, याद है ना आपको वो तमाम कंडीशन। ठीक है, ये जो हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन जितनी भी कंडीशन मैंने बोली और लिखाई थी मैंने आपको, उन तमाम कंडीशन में क्या होगा, आपका एओर्टिक वेल्व नॉर्मल होगा लेकिन यहाँ से फ्लो ज़्यादा हो रहा होगा। तो बताइए ये जो इस तरह से अगर किसी में मर्मर प्रोड्यूस हो तो इस मर्मर का नाम होगा फंक्शनल फ्लो मर्मर, इसको बोलेंगे आप फंक्शनल फ्लो मर्मर। फंक्शनल फ्लो, देखिए यहाँ पे फंक्शन एनेटमी ठीक है, फंक्शन इंक्रीज हुआ है ना। देखिए एनेटमी ठीक से मिला के वेल्थ इज नॉर्मल, एनेटमी ठीक है लेकिन फंक्शन इंक्रीज हो गया, फ्लो ज्यादा हो गया। तो जहाँ पे एनेटमी ठीक हो लेकिन फंक्शन इंक्रीज हो जाए इसको कहेंगे फंक्शनल फ्लो मर्मर। तो मुझे बताइए फंक्शनल फ्लो मर्मर आपको बेस्ट ऑस्कुलेट कहाँ होगा, एओर्टिक एरिया पे। तो हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन, ये 5 कंडीशन दोबारा लिखने की जरूरत है, लिखवा दी थी मैंने आपको ना। तो ऑल दोस 5 कंडीशन जिसमें हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन पड़ी थी, एनीमिया, प्रेगनेंसी, वेट बेरी बेरी, डिफ्यूज पेजिड डिजीज ऑफ द बोन और हाइपरथायरिज्म, ये 5 हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन वाली कंडीशंस हैं। इनमें क्या होगा, आपका ब्लड ओवरफ्लो करेगा फ्रॉम एओर्टिक वेल्व, एओर्टिक वेल्व से ब्लड ज्यादा गुजरेगा। जब एओर्टिक वेल्व से ब्लड ज्यादा गुजरेगा तो मर्मर प्रोड्यूस करेगा। क्योंकि यहाँ पे एनेटमी ठीक है लेकिन फंक्शन इंक्रीज हुआ है तो नाम होगा फंक्शनल फ्लो मर्मर। अच्छा मुझे बताएं ब्लड यहाँ से गुजरा था किस फेज में, सिस्टम या डायस्टोलिक? सिस्टम में। तो मर्मर ये जो फंक्शनल फ्लो मर्मर होगी ये डायस्टोलिक या सिस्टोलिक होगी? सिस्टोलिक की किस फेज में, अर्ली सिस्टम में, मिड या लेट सिस्टम में? मिड सिस्टम में ना। इसलिए फंक्शनल फ्लो मर्मर का सेकंड नेम क्या होगा, मिड सिस्टोलिक मर्मर या इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। लिख लीजिए इसके 3 नाम है, इस मर्मर के 3 नाम है। इसको फंक्शनल फ्लो मर्मर भी कहेंगे आप, इसी को आप लेबल करेंगे इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। और इसी का थर्ड नेम क्या होगा, मिड सिस्टोलिक मर्मर। इसी का थर्ड नेम होगा मिड सिस्टोलिक मर्मर, मिड सिस्टोलिक मर्मर। तो इसका मतलब है अगर आपसे कोई ये पूछे एनीमिया, प्रेगनेंसी, सीसीएफ या वेट बेरी बेरी, सीसीएफ वेट बेरी बेरी, या आपसे कोई पूछे डिफ्यूज पेजिड डिजीज ऑफ द बोन, या आपसे कोई बात करें इस चीज की हाइपरथायरिज्म की, तो इन तमाम 5 कंडीशन में क्या होगा, एनीमिया में, प्रेगनेंसी में, सीसीएफ वेट बेरी बेरी, डिफ्यूज पेजिड डिजीज ऑफ बोन, हाइपरथायरिज्म में क्या होगा, हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन होगी, आपका एओर्टिक वेल्व नॉर्मल होगा लेकिन वहाँ से फ्लो ज़्यादा हो रहा होगा। तो आपको जो मर्मर सुनाई देगी उसको कहेंगे आप फंक्शनल फ्लो मर्मर और इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर और मिड सिस्टोलिक मर्मर। तो बताएंगे मर्मर्स कहाँ पे बेस्ट ऑस्कुलेट होंगी, एट एओर्टिक एरिया। लिखिए एट एओर्टिक एरिया। यहाँ पे एओर्टिक एरिया से मतलब A1 है या A2 है? A1, ठीक है। तो जब भी आप एओर्टिक एरिया A1 को ऑस्कुलेट करें और वहाँ पे आपको मर्मर सुनाई दे मिड सिस्टोलिक के दौरान, और हिस्ट्री और एनीमिया की, प्रेगनेंसी की, वेट बेरी बेरी की, डिफ्यूज पेजिड डिजीज ऑफ बोन की या हाइपरथायरिज्म की, तो इसको क्या कहेंगे, फंक्शनल फ्लो मर्मर। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? नेक्स्ट नंबर 2, देखिए ये हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन यहाँ इस वजह से भी तो हो सकती है ना। अगर आपका पल्मोनिक वेल्व नॉर्मल हो, पल्मोनिक वेल्व नॉर्मल लेकिन यहाँ से फ्लो इंक्रीज हुआ हो सकता है ना यहाँ पे भी। और सोच के बताओ वो कौन सी ऐसी कंडीशन होगी जिसमें पल्मोनिक वेल्व नॉर्मल होगा लेकिन यहाँ से फ्लो ज़्यादा होगा, ASD और VSD। तो लिख लीजिए नेक्स्ट नंबर 2 विल बी ASD एंड VSD। आप जानते हैं ASD और VSD में क्या होगा, ASD और VSD में लेफ्ट हार्ट से ब्लड ज़्यादा राइट वेंट्रिकल में आएगा, फिर जब राइट वेंट्रिकल में ब्लड ज़्यादा आएगा तो आपके इस नॉर्मल पल्मोनिक वेल्व से जब ज़्यादा ब्लड पास करेगा तो मर्मर प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो उसको भी आप फंक्शनल फ्लो मर्मर कहेंगे। लेकिन ये जो फंक्शनल फ्लो मर्मर ये कहाँ ऑस्कुलेट होगा, एट पल्मोनिक एरिया, एट पल्मोनिक एरिया, ठीक है। तो बस याद रखें, ये सेगमेंट में क्लोज करने जा रहा हूँ, ये फर्स्ट सेगमेंट। बस याद रखें अगर आपसे कहा जाए फंक्शनल फ्लो मर्मर तो इससे मुराद क्या है,
फंक्शन एबनॉर्मल है लेकिन एनेटमी ठीक है, फंक्शन एबनॉर्मल है लेकिन एनेटमी ठीक है, यानी कि एओर्टिक वेल्व भी नॉर्मल है, पल्मोनिक वेल्व भी नॉर्मल है, लेकिन वहाँ से जब ब्लड फ्लो ज़्यादा होगा तो मर्मर प्रोड्यूस करेगा मिड सिस्टोली में, या उसको मिड सिस्टोली मर्मर भी कहेंगे, उसको आप इजेक्शन सिस्टोली मर्मर भी कहेंगे, इसको आप फंक्शनल फ्लो मर्मर भी कहेंगे। तो अगर आपसे कहा जाए पेशेंट इज हैविंग, अगर इतना सिनेरियो लिखा हो एमसीक्यू के अंदर, पेशेंट इज हैविंग फंक्शनल फ्लो मर्मर एट एओर्टिक एरिया, फौरन आपके 5 डिफरेंशियल डायग्नोसिस में क्या आएंगे, ये 5। और अगर आपसे कहा जाए पेशेंट इज हैविंग फंक्शनल फ्लो मर्मर एट पल्मोनिक एरिया, तो आपके में क्या आएगा, या इसको एएसडी है या इसको वीएसडी। पॉइंट क्लियर हो गया आपको? एएसडी और वीएसडी में एक इससे पहले फीचर क्या पढ़ा था आपने, एएसडी और वीएसडी में से पहले फीचर क्या पढ़ा था आपने, फिक्स्ड स्प्रेडिंग पढ़ा था ना आपने, और दूसरा फीचर क्या देखा आपने, फंक्शनल फ्लो मर्मर एट पल्मोनिक एरिया। ठीक है, ये अंडरस्टैंड कर लिया। अब हम सेकंड की बात करेंगे, नंबर 2, इसको इरेज कर दूं। अब देखिए नेक्स्ट आपके पास सेकेंड एबनॉर्मलिटी के, वेल्व इज एबनॉर्मल बट फ्लो इज नॉर्मल। तो यहाँ पे ऑल स्टेनोटिक लीजन की बात करेंगे। देखिए इन ऑल स्टेनोटिक लीजन्स, इन ऑल स्टेनोटिक लीजन्स, तो जितने भी स्टेनोटिक लीजन्स हैं वहाँ पे ये मिलेगा आपको। अब मुझे बताएं इस किस्म के मर्मर के डिफरेंशियल क्या होगा। नंबर 1 एओर्टिक स्टेनोसिस, नंबर 2 pulmonary valve stenosis, stenosis number 3 aortic stenosis साथ लिख लीजिए हुक्म HOKM हुक्म। नेक्स्ट mitral valve stenosis, नंबर 4 पे क्या लिखेंगे आप, नंबर 4 पे ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस, नंबर 4 पे ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। ठीक है, तो जितने भी स्टेनोटिक लीजन्स हैं उसमें क्या होगा, वेल्व विल बी एबनॉर्मल बट फ्लो विल बी नॉर्मल। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको। और एबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो किस केस में मिलेगा आपको। अब देखिए जितनी भी रिगर्जिटेशन है, ऑल regurgitating region लिख लीजिए, abnormal direction of blood flow will be seen in case of all regurgitating regions। अब इसमें एग्जाम्पल क्या लिखेंगे आप, एओर्टिक, पल्मोनिक, mitral and tricuspid stenosis, tricuspid regurgitation। इसके अलावा एबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो किसमें मिलेगा, नंबर 2 क्या लिखेंगे आप, ASD, VSD। नेक्स्ट क्या लिखेंगे आप, पेटेंट डक्टस आर्टियोसिस PDA। अब मुझे बताएं कितनी एबनॉर्मलिटीज हो गई आपके पास, और काउंट कीजिए। यहाँ कितनी मेंशन की थी आपने, 5 की थी आपने ना, एओर्टिक एरिया में 5 हो गई आपके पास। 5 + 4 क्या हो गया, 9 + 4 9 + 4 13 14 15 16। अब बचा क्या आपके पास, देखिए उसने तो ज़्यादा काउंट की थी ना हमने, क्या बची 19 काउंट की थी। अब कौन सी बची यहाँ पर जी, का माइट्रल वेल्व प्रोलैप्स है क्या ना अपना, माइट्रल वेल्व प्रोलैप्स। ठीक है, अच्छा इसको आपने 4 क्यों काट दिया, ये आपकी 5 है, देखिए ये 5 है आपके पास, 5 + 5 10 था। ये 5 हाइपरडायनामिक सर्कुलेशन, 4 + ये 5 10 हो गया, 10 + 4 14 15 16 17 18। एक चीज़ फिर भी कम है, वो कौन सी याद है कुछ आपको,
जी काउंट कर ले अब निकल आई हुई ना कोई, ठीक है। तो आपकी ऑलमोस्ट 19 एब्नॉर्मलिटीज थी ना। तो अब देखिए किस मर्मर में कौन सा मैकेनिज्म वो सब आपके सामने आ चुके हैं। यानी कि मर्मर प्रोड्यूस कब होगी, जब फर्स्ट मैकेनिज्म क्या होगा, वेल इज नॉर्मल फ्लो इज एबनॉर्मल। सेकेंड मैकेनिज्म वेल इज एबनॉर्मल फ्लो इज नॉर्मल। और लास्ट मैकेनिज्म के एबनॉर्मल डायरेक्शन ब्लड फ्लो विल प्रोड्यूस मर्मर। ये चीज़ क्लियर होगी आपको। अच्छा ये तो मैंने जस्ट वैसे आपके सामने एक कैलकुलेशन सामने रखी है। अब हम हर मर्मर को कैलकुलेट करेंगे। अब देखना ये कौन सी मर्मर, अब देखिए आप जानते हैं मर्मर की 3 मेन टाइप्स थी ना। मर्मर की 3 टाइप्स कौन सी थी, मर्मर कैन बी सिस्टोलिक, कैन बी डायस्टोलिक, कैन बी मिक्स्ड सिस्टोलिक प्लस डायस्टोलिक। जो आपके सिस्टोलिक मर्मर्स याद है उनको 3 को उसमें कैटेगराइज किया था, पैन सिस्टोलिक, मिड सिस्टोलिक और लेट सिस्टोलिक। और जो डायस्टोलिक उनको 2 उसमें कैटेगराइज किया था, अर्ली डायस्टोलिक एंड मिड डायस्टोलिक। और लास्ट में क्या था, मशीनरी मर्मर, जो आपको सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों में सुनाई देगी। अब देखना ये किस एबनॉर्मलिटी में कौन सी मर्मर होगी। जरा पॉइंट को अंडरस्टैंड कर लीजिए। देखिए जब आपने मर्मर कैलकुलेट करनी है ना, देखिए आपने मर्मर को रिटर्न नहीं लगाना, मर्मर को कैलकुलेट करना है। अगर आपने एओर्टिक स्टेनोसिस, हुकम, पल्मोनरी वेल्व स्टेनोसिस, माइट्रल वेल्व, ट्राइकस्पिड वेल्व स्टेनोसिस के मर्मर को जब कैलकुलेट करना है तो आपने अपने आप से कुछ क्वेश्चन करने और आंसर करना है। अल्टीमेटली तीसरे क्वेश्चन पे आपको आंसर मिल जाएगा। देखिए अगर आपसे कहा जाए कि ये एओर्टिक वेल्व स्टेनोसिस या मर्मर कब प्रोड्यूस होगा, इस केस में, इन तमाम केसेस में, तो आपने अपने आप से क्वेश्चन करना कि ये मर्मर प्रोड्यूस कब होगा। तो आप क्वेश्चन क्या करेंगे, आंसर क्या देंगे इसको, जब ब्लड इन वेव से गुजरेगा। पहला क्वेश्चन क्या करना है अपने आप से कि इन 5 कार्डिक एब्नॉर्मलिटीज का मर्मर प्रोड्यूस कब हो। तो आंसर क्या देंगे आप, जब ब्लड इन वेव से पास करेगा तब मर्मर प्रोड्यूस होगा। तो फिर अपने आप से सेकंड क्वेश्चन करेंगे ये ब्लड पास कब करेगा। तो मुझे बताइए इस केस में एओर्टिक वेव से ब्लड पास कब करेगा, सिस्टली में ना। सिस्टली किस फेज में, मिड सिस्टली में, मिड सिस्टोलिक मर्मर। आंसर मिल गया आपको, कोई मुश्किल है। मर्मर्स को कैलकुलेट करना कोई मुश्किल नहीं है, सिंपल है सारा। देखिए इसमें जस्ट 2 क्वेश्चन करेंगे, तीसरे क्वेश्चन पे आंसर आपके सामने होगा। यह आपने जब भी कोई स्टेनोटिक लीजन होगी तो आपने अपने आप से क्वेश्चन ये करने के स्टेनोटिक लीजन में मर्मर प्रोड्यूस कब होगा। तो आंसर क्या होगा, जब ब्लड पास करेगा। ब्लड पास कब करेगा, जब ये ओपन होंगे। ये ओपन कब होंगे, मिड सिस्टली में, इस मिड सिस्टली में। तो बताएं एओर्टिक स्टेनोसिस और हुकम का मर्मर कब प्रोड्यूस होगा, मिड सिस्टली में। तो इसको कहें मिड सिस्टोलिक मर्मर या इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। तो इसका मतलब है एओर्टिक स्टेनोसिस और हुकम का मर्मर कौन सा मर्मर होगा, इजेक्शन सिस्टोलिक मर्मर। पॉइंट क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट अब पल्मोनरी स्टेनोसिस की बात करते हैं। अब मुझे बताएं पल्मोनरी स्टेनोसिस का मर्मर अगर आपने कैलकुलेट करना तो अपने आप से क्वेश्चन क्या करेंगे, मर्मर प्रोड्यूस कब होगा। आंसर क्या मिलेगा, जब ब्लड यहाँ से पास करेगा। ब्लड पास, देखिए आपने क्वेश्चन तीनों करने अपने आप से, फिर आंसर लेके आपने इसका जवाब देना है। तो ब्लड पास कब करेगा, जब ये ओपन होगा। ये ओपन कब होगा, मिड सिस्टली में। तो मर्मर का नाम क्या होगा, मिड सिस्टोलिक मर्मर। अच्छा कुछ लोग सोच में पड़ गए, साथ है ना मेरा, ठीक है। अच्छा माइट्रल स्टेनोसिस मर्मर प्रोड्यूस कब होगा, जब ब्लड पास करेगा। देखिए मुझे आंसर नहीं, मुझे आपने बताना है कि जब ये ब्लड पास करेगा। ब्लड कब पास करेगा, जब ये ओपन होगा। ये ओपन कब होगा, मिड डायस्टोली में। मर्मर का नाम क्या होगा, मिड डायस्टोलिक मर्मर। अब इसका मर्मर प्रोड्यूस कब होगा, जब ब्लड यहाँ से पास करेगा। ब्लड कब पास करेगा, जब ये ओपन होगा। ये ओपन कब होगा, मिड डायस्टोली में। तो मर्मर का नाम क्या होगा, मिड डायस्टोलिक मर्मर। देखिए ये भी मिड डायस्टोलिक, ये भी मिड डायस्टोलिक, दोनों में डिफरेंस क्या होगा, ऑस्कल्टेटरी एरिया डिफरेंट होगा। अगर मिड डायस्टोलिक मर्मर आपको माइट्रल एरिया पे सुनाई दे तो माइट्रल वेल्व स्टेनोसिस। अगर मिड डायस्टोलिक मर्मर आपको ट्राइकस्पिड एरिया पे सुनाई दे तो ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। इन तीनों का मर्मर 1 2 3 इन तीनों का मर्मर कौन सा था, मिड इजेक्शन सिस्टोलिक था ना, मिड सिस्टोलिक था। तो डिफरेंस कैसे कैलकुलेट किया आपने, ये जो मर्मर, ये दोनों मर्मर कहाँ सुनाई देंगे, एओर्टिक एरिया पे और ये पल्मोनिक एरिया पे। जब ये दोनों मर्मर एओर्टिक एरिया पे सुनाई देंगे तो दोनों को डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, बात करेंगे इसमें। बात ये समझ में आ गई ना आपको। अब इनको अगर कैलकुलेट करते हैं, देखिए जब भी इन मर्मर्स के बारे में आपने कैलकुलेट करना हो तो अपने आप से पहला क्वेश्चन क्या करेंगे, ये मर्मर प्रोड्यूस कब होगा। तो आंसर क्या करेंगे, जब एबनॉर्मल डायरेक्शन होगी, जब ब्लड एबनॉर्मल डायरेक्शन में फ्लो करेगा। अब एबनॉर्मल डायरेक्शन में ब्लड फ्लो कब करेगा, जो आंसर मिलेगा वही मर्मर इसकी होगी। अब देखिए नंबर 1 है एओर्टिक रिगर्जिटेशन। तो मुझे बताया एओर्टिक रिगर्जिटेशन का मर्मर कैलकुलेट करना, तो पहला क्वेश्चन क्या करेंगे, कब प्रोड्यूस होगा। तो आप कहेंगे जब एओर्टिक रिगर्जिटेट करेगा।
अब सेकंड क्वेश्चन क्या करेंगे आप, एओर्टिक वेल्व रिगर्जिटेट कब करेगा, सिस्टली में डायस्टली में, डायस्टली में। देखिए इसने रिगर्जिटेट कब करना है, सिस्टली में या डायस्टली में, डायस्टली किस फेज में, अर्ली डायस्टली में। मर्मर का नाम क्या होगा, अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। कैलकुलेट किया ना आपने, परेशान क्यों हो गया। देखिए इसमें सोचने की कदम कोई जरूरत नहीं है, जस्ट ये 2 से 3 क्वेश्चन जेनरेशन कर लें, उनका आंसर जेन में लें तो इजीली आपको आंसर मिल जाएगा। अब देखिए अगर मैं आपसे पूछूं कि पल्मोनरी वेल्व रिगर्जिटेशन का मर्मर प्रोड्यूस कब होगा, तो आंसर क्या होगा, जब ये वेल्व रिगर्जिटेट करेगा। इस वेल्व ने रिगर्जिटेट करना कब है, सिस्टली में या डायस्टली में, डायस्टली की किस फेज में, अर्ली डायस्टली में। मर्मर का नाम क्या होगा, अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। यानी कि एओर्टिक रिगर्जिटेशन भी अर्ली डायस्टोलिक मर्मर और इसकी रिगर्जिटेशन भी अर्ली डायस्टोलिक मर्मर। फिर डिफरेंस क्या होगा, ऑस्कुलेटरी एरिया का। अगर आपसे कहा जाए कि आपको एक मर्मर अर्ली डायस्टोलिक मर्मर ऑस्कुलेट हो रहा है एट ए टू एरिया, तो आपके ज़हन में क्या आएगा, एओर्टिक रिगर्जिटेशन। और अगर पल्मोनिक एरिया पे सुनाई दे रहे तो पल्मोनरी वेल्व रिगर्जिटेशन। ठीक है, अब नेक्स्ट है माइटल वेल्व रिगर्जिटेशन। माइटल वेल्व, अब बताइए माइटल वेल्व रिगर्जिटेट कब करेगा, सिस्टली में डायस्टली में, सिस्टली में। और सिस्टली किस फेज में रिगर्जिटेट करेगा, अर्ली सिस्टली में। और लेकिन जब ये अर्ली सिस्टली में ये वेल्व, अर्ली सिस्टली में जब ये वेल्व रिगर्जिटेट करके ऐसे चला जाएगा, तो बताइए अर्ली सिस्टली में ब्लड यहाँ से पास करेगा, मिड सिस्टली में भी और लेट सिस्टली में भी। तो बताइए तीनों फेजेस में आपको एब्नॉर्मल साउंड सुनाई देगी ना। इस मर्मर का नाम क्या होगा, पेन सिस्टोलिक मर्मर। ठीक है, अगर इसकी बात करें तो अब बताएं अगर किसी को ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन हो, तो ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन होगी कब, सिस्टली में। सिस्टली की किस फेज में होगी, अर्ली सिस्टली में। और जब ये अर्ली सिस्टली में ये वेल्व आपका रिगर्जिटेट कर जाएगा, तो बताइए अर्ली सिस्टली में, मिड सिस्टली में और लेट सिस्टली, तीनों फेजेस में जब एबनॉर्मल डायरेक्शन ऑफ ब्लड फ्लो होगा तो मर्मर प्रोड्यूस होगी ना। तो इसको क्या कहेंगे आप, पेन सिस्टोलिक मर्मर। तो बताइए जो पेन, अब ये भी पेन सिस्टोलिक मर्मर है और वो भी पेन सिस्टोलिक मर्मर, डिफरेंस क्या होगा, वो माइटल एरिया पे, ये ट्राइकस्पिड एरिया पे। अब बताइए वीएसडी है, अब बताइए वीएसडी में ब्लड आपके लेफ्ट वेंट्रिकल से राइट वेंट्रिकल में आएगा ना, किस फेज में, सिस्टली या डायस्टली, सिस्टली किस फेज में, अर्ली सिस्टली में भी, मिड में भी और लेट में भी। तो अब मर्मर का नाम क्या होगा, पेन सिस्टोलिक मर्मर। तो इसका मतलब है ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, माइटल रिगर्जिटेशन और वीएसडी, इन तीनों का मर्मर कौन सा होगा, पेन सिस्टोलिक मर्मर। डिफरेंस क्या होगा,